Hello students, welcome once again to my class and this video is for class 6 and today we'll continue our chapter 3 of history, that is the phases of earliest society 2. In this chapter we'll continue our topic Burzum. In our last topic we learned about Sentinelese and the Neolithic sites in north, about Mehergarh, and now we'll learn about the Burzum. So Burzum was the first Neolithic site in India, located in Kashmir. Burzum is located in Kashmir and it is the first Neolithic site in India. Archaeologists have dated this Neolithic site to about 3000 BCE, means this site exists before 3000 BCE. This site is mostly surrounded by forest and many sources of water. Therefore, it was chosen as settlement area by human because of availability of water and forest. Both the things are very useful for human beings. This site was chosen as the settlement area by humans. इसलिए इसको इंसानों ने रहने के लिए चूज़ किया. द टूल्स दैट वर अनअर्थ ड्यूरिंग एक्सकेवेशन आर हरपून्स. आई हैव टोल्ड यू बिफोर ऑल्सो, हरपून इज अ टाइप ऑफ टूल यूज फॉर फिशिंग. नीडल्स फॉर स्यूइंग एंड हंटिंग टूल्स वर एक्सकेवेटेड. खुदाई के दौरान कपड़े सिलने के लिए सुई, हंटिंग के औजार और हरपून्स पाए गए, सच एज एरो हेड्स, स्पेयर हेड्स एंड डैगर्स. Arrowheads, spearheads and dagger was used for hunting. Handmade pottery of different colors such as red, brown and gray have been excavated. It means the people that time in Burzum used to decorate, color the pottery also with red, brown and gray color, which have been found from the excavation. The surgical practice of human trepanation. So human trepanation is a process of surgical intervention in which a hole is drilled or scraped into the human skull. तो ये human trepanation एक surgical process होता है जिसमें इंसान के skull में, खोपड़ी में एक hole या एक scrape किया जाता है ड्रिल करके. दैट इज़ नोन एज, जिसका आपको एक फ़ोटो भी दिख रहा है, स्कल फाउंड इन Burzum. तो ऐसे होल किए जाते थे, जिस प्रोसेस को ह्यूमन ट्रिपेनेशन कहा जाता है. सो दिस वॉज डिस्कवर्ड ऑन न्योलिथिक स्कल ऑफ Burzum, विच शोज दैट ह्यूमन सर्जरी हैड एमर्ज ड्यूरिंग दिस पीरियड. जो बताता है कि उस समय में भी ह्यूमन सर्जरी होती थी. दो द रीज़न फॉर सच टाइप ऑफ सर्जरी आर अननोन, मीन्स वाई दे वर डूइंग होल इन द स्कल ऑफ ह्यूमन वॉज इज अननोन. एंड मैनी पिट लाइक स्ट्रक्चर्स बीनीथ द सर्फेस ऑफ द अर्थ अप टू अ डेप्थ ऑफ 3 meters. तो यहाँ पे पिट लाइक स्ट्रक्चर्स. सो पिट, पिट मीन्स गड्ढा. तो गड्ढे यहाँ पे 3 meter गहरे गड्ढे पाए गए, जो कि प्लास्टर थे. किससे प्लास्टर थे? विथ मड. हैव बीन फाउंड ड्यूरिंग द एक्सकेवेशन. एंड व्हाट वाज द यूज़ ऑफ दिस पेट लाइक स्ट्रक्चर? सो दे वर नैरो एट टॉप. तो सबसे पहली बात, ये गड्ढे कैसे थे? ऊपर से नैरो थे, मींस बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं थे. एंड ब्रॉड एट द बेस, और नीचे से काफ़ी ज़्यादा स्पेस था इसमें, काफ़ी चौड़े थे. ऊपर से पतले थे, इसमें कम स्पेस था, और नीचे से काफ़ी ब्रॉड थे. होल्स हैव बीन फाउंड अराउंड दीज पिट्स, और इसके किनारे होल्स बने हुए थे इन पिट्स में. वेयर वुडन पोल्स वर इरेक्टेड टू सपोर्ट द रूफ, जहाँ पे लकड़ियों के पोल्स, मतलब पिलर बनाए गए थे जिससे कि सपोर्ट मिल सके, जो उसकी रूफ थी, छत थी, उसको सपोर्ट मिल सके. अ पॉट फिल्ड विथ बीट्स ऑफ सेमी प्रेशियस स्टोन्स, एंड अ पॉट विथ बीट्स, बीट्स मोतियों से भरा हुआ, सेमी प्रेशियस स्टोन से भरा हुआ पॉट भी मिला, वॉज ऑल्सो एक्सकेवेटेड इन वन ऑफ दीज पिट्स. द प्रैक्टिस ऑफ बरिंग द डेड ऑल्सो बिकेम कॉमन. दैट टाइम ऑल्सो दे वर डूइंग प्रैक्टिस ऑफ बरिंग द डेड
and the people were applied a muddy red ochre on the bodies before burying them. तो लोगों को दफनाने के पहले वो red ochre means लाल गेरुआ रंग लगाते थे. Some of the burials did not have any items placed along with the body. कुछ burial sites ऐसी भी थी जिनमें कोई भी dead body के अलावा कोई भी बाकी item नहीं पाया गया. The bones of cattle, goat, sheep and buffalo have been found by archaeologists, which shows that in addition to burying people, the practice of burying animal was also there. The habitat at Burzum came to an end in 1400 BCE. Neolithic sites, northeast. Various tools and settlements have been found from northeastern states. Many places such as Brongri, Mismagiri, Selbagiri of Garo Hills have yielded material remains of a stone age during excavation. Stone and bone tools have been found in Manipur. Similarly, different sites of Assam and Tripura have yielded stone age remains. Now, the next one site is, Neolithic site is Dowsley Heading. So, Dowsley Heading is an extensive Neolithic site in Dima Hasao district. तो ये कहाँ पे है Dowsley Heading? Dima Hasao जिले में. On the hills near the Brahmaputra Valley in Assam. Assam state में ब्रह्मपुत्र वैली के पास में डीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है. स्टोन टूल्स सच एज मोर्टार्स, पेस्टल्स, मोर्टार्स पहले ही मैंने बता दिया है, ओखली एंड हैंडमेड पॉटरी ऑफ ग्रे और ब्राउन कलर, सरामिक किचन आइटम्स हैव बीन फाउंड ड्यूरिंग द एक्सकेवेशन एंड विद दिस कॉर्न ग्राइंडर्स ऑल्सो. इसके साथ साथ पीसने के लिए ग्राइंडर्स भी यहाँ पे खुदाई के दौरान मिले हैं. एंड एंड एक्सकेवेशन सजेस्ट दैट दे वर यूज्ड फॉर ग्रोइंग, स्टोरिंग ग्रेन एंड प्रिपेयरिंग फूड. जेडिएट, अ स्टोन एक्सकेवेटेड एट Dowsley Heading. तो जेडिएट एक तरह का पत्थर था जिसको खुदाई के दौरान Dowsley Heading से पाया गया या निकाला गया. प्रोबेबली हैव बीन बॉट फ्रॉम चाइना. माना जाता है कि ये जेडिएट कहाँ से लाया गया था? चाइना से. नाउ द चालकोलिथिक एज. बाय द एंड ऑफ नियोलिथिक एज सेवरल कल्चरल स्टार्टेड यूजिंग मेटल. फिर नियोलिथिक एज के बाद चालकोलिथिक एज की शुरुआत हुई. कैसे? नियोलिथिक के एंड तक बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स थे, ऐसे कल्चर्स थे जिन्होंने मेटल का यूज़ शुरू कर दिया था. कि पहले बोन टूल्स और स्टोन टूल्स ही बनते थे, लेकिन अब इंसान ने मेटल का यूज़ करना भी शुरू कर दिया था. एंड इन मेटल आल्सो मोस्टली कॉपर एंड लो ग्रेडेड ब्रॉन्ज वाज यूज्ड. द कल्चर बेस्ड ऑन द यूज़ ऑफ कॉपर एंड स्टोन वर टर्म्ड एज चालकोलिथिक. So the age from where the use of copper and bronze started, the age was termed as, or the period was termed as, Chalcolithic age or copper age. It extended roughly from 3500 BCE to 2300 BCE. It was the first metal age, means this is the time period when from when the use of metal was started first in India, and stones made from copper were much stronger than tools of than stone tools. तो अभी जो metal tools थे वो बाकी जो हमारे पुराने tools थे उसके comparison काफ़ी ज़्यादा strong थे. It was a short but important period in the history of human. It was a short period but very important because it marked a change from the use of a stone to metals. क्योंकि इसमें बहुत बड़ा बदलाव हुआ था. अब इंसान ने स्टोन से स्टोन के यूज़ को चेंज करके मेटल का यूज़ शुरू कर दिया था. एंड ड्यूरिंग दिस टाइम ह्यूमन सोसाइटीज बिगन वाइडली यूजिंग कॉपर फॉर डिफरेंट रीजन्स. एंड वाई दे वर यूजिंग कॉपर? फर्स्ट टू मेक टूल्स, दे यूज्ड इट टू मेक मेटल टूल्स फॉर
agriculture, weapons to protect their resources, and for other aspects of daily life. Later, human learned to make bronze, which is an alloy of copper and tin. Alloy means mixture of two metals. So bronze is also an जस्ता ब्रॉन्ज जिसको हम हिंदी में कहते हैं जस्ता इज ऑल्सो एन एलॉय मीन्स इज ऑल्सो एन मिक्सचर ऑफ टू मेटल्स टू कॉपर एंड टिन कॉपर और टिन का मिक्सचर ही क्या कहलाता है ब्रॉन्ज या ब्रॉन्ज किससे मिलकर बना होता है कॉपर और टिन से द चालकोलिथिक कल्चर मेनली फाउंड इन राजस्थान मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र द चालकोलिथिक पीपल डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स सच एज गोट शीप काउ बफेलोज एंड इवन कैमल्स They also used pottery made from the wheel and decorated them with beautiful design. The Indus Valley civilization is also an example of Chalcolithic age. Here our chapter is finished. Read the chapter properly for revision and don't forget to give your attendance in the comment section. Learn the important terms so that you can understand the topics properly. Thank you, class.